हेलो दोस्तों, मैं वो दीपक गुप्ता और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल दीपक। दोस्तों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज हम एक पेटीएम कैशबैक के बारे में बताने वाले हैं जो फ्री में हम बुक किए हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी रहेगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल के बटन को ज़रूर दबा देना। हेलो फ्रेंड्स, तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसे अनबॉक्सिंग करेंगे तो देखते हैं पेटीएम मॉल हमारे लिए क्या लेके आया है। इसे ओपन करते हैं, देखते हैं। वाह, अमेजिंग वोमेन फुटवेयर, कितना अलग ही कलर दिख रहा है, अमेजिंग। ये मैं अपने मॉम के लिए लाया हूँ। चप्पल बहुत अच्छा दिख रहा है कि फ्रेंड्स, वोमेन फुटवेयर। इसे मैं गिफ्ट देना चाहता हूँ अपनी मॉम को। थैंक यू पेटीएम मॉल। देखो कितना अच्छा दिख रहा है, इसका कलर देखिए, बैकग्राउंड देखिए, इसका बैकग्राउंड पीछे का इतना मस्त दिख रहा है फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स, अब इसे हम देखना चाहते हैं पूरा कैसा, कहीं ख़राबी तो नहीं है। दिखने में तो बहुत अच्छा दिख रहा है। थैंक्स पेटीएम मॉल। वो भी फ्री में दिया है, बिजली का बिल भरो और 200 का कैशबैक पाओ। देखिए फ्रेंड, कितना अलग ही कलर दिख रहा है। बैकग्राउंड पीछे का देखो, मस्त दिख रहा है। तो आप भी अगर लेना चाहते हो तो इसे पेटीएम मॉल में लाइट का, बिजली का बिल भरो और इसे बुक करो। हाय फ्रेंड्स, अगर आपको ये पेटीएम मॉल से आप भी बुकिंग करना चाहते हो तो प्लीज़ कर लो। बिजली का बिल भरो और 200 का कैशबैक पाओ। तो हमारा दूसरा वीडियो देखना, उसमें मैंने पूरे इन्फॉर्मेशन दिया है। तो हम लास्ट में वीडियो पे स्क्रीन पे डाल दूँगा, तो प्लीज़ उसे देखिए ज़रूर। थैंक यू।